Hi guys, a very sweet good morning all of you and good morning, good afternoon, good evening because मुझे तो ये तो नहीं पता है ना कि आप वीडियो। तो आज हम आपको एक पॉजिटिव वाइब्स की ओर मूव करेंगे बिकॉज स्टडी हमारे लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, हमारे लाइफ के लिए, हमारे माइंडसेट के लिए, हमारी थिंकिंग के लिए। सो वही टारगेट लेके आज का वीडियोस है। आज चलिए लेट्स गो। अभी रिवीजन टाइम है बिकॉज आप अर्ली मॉर्निंग रिवीजन करो तो बहुत अच्छा रहता है और ऑफ कोर्स रिवीजन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, रिवीजन और प्रैक्टिस बोथ। अभी रिवीजन है, मैं मस्ती झूमते हुए अपने इसी में चल रही हूँ जैसे कि आप वीडियोस में देख सकते हैं। और अभी फोकस पॉइंट अभी उस साइड ज़्यादा है और वैसे भी आप देख सकते हैं मेरा लाइब्रेरी रूटीन एंड थोड़े से मैं कुछ ज़्यादा ही सोचने में बिज़ी हूँ बिकॉज़ समझ नहीं आ रहे हैं कि क्या कैसे कौन से कॉन्सेप्ट। तो अभी मैं मैच कर रही हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं। और मेरी साइड वाली दीदी, ओहो हाय दीदी, कैसे हो? मस्त, मज़े हैं, बढ़िया है। साइड में दीदी थी, दीदी का फर्स्ट डे था। दीदी भी आ गई हैं। वेलकम टू माय चैनल दीदू एंड ये गाइस। आप इस वाइब्स को एंजॉय करिए, कैसे आप पीसफुल माइंड से अपने डे रूटीन को अच्छे से कर सकते हैं। मैं आप लोगों के साथ अपना मॉर्निंग या कह सकते हैं अपना डे रूटीन शेयर की हूँ एंड यू कैन एंजॉय माय वीडियोस।